Welcome to my channel, Health and Health। खांसी आपकी हिफाजत के लिए समझा जाता है। खांसी के जरिए वो चीजें निकल जाती हैं जो आपके फेफड़ों या फेफड़ों की नाली की नहीं होती। कुछ आम महरिकात ये हैं। नंबर 1, वायरसेस। सर्दी और फ्लू निहायत आम वजह खांसी की जो नतीजा खेज जरासीम बलगम को फेफड़ों से खारिज करती है। ज़्यादातर कुछ दिन में ठीक हो जाते हैं। सर्दी के बाद अगर खुश्क खांसी हो तो वो हफ्ते या महीनों आपको परेशान करती हैं। खुश्क खांसी मज़ीद इरिटेट करती है लंग्स को, जिसकी वजह से और ज़्यादा खांसी होती है। नंबर 2, एलर्जिक या अस्थमा। अगर आपको एलर्जिक या अस्थमा हो तो किसी भी एलर्जेंस की वजह से आपका लंग्स ओवर रिएक्ट करेगा, जिसके नतीजे में खांसी हो सकती है। और एलर्जीज अस्थमा पर तफसीली वीडियो पहले बनाई हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। नंबर 3, इरिटेंट्स। अगर आपको एलर्जी भी ना हो तो कुछ चीज़ें जैसे ठंडी हवा, सिगरेट, धुआं या स्ट्रॉन्ग परफ्यूम खांसी कर सकती है। नंबर 4, पोस्ट नेजल ड्रिप। जब नेजल एरिया कंजस्टेड हो जाए, म्यूकस ड्रिप यानी बलगम का आपके नोज से होता हुआ आपके हलक तक जाना भी खांसी कर सकता है। पोस्ट नेजल ड्रिप हो सकती है कोल्ड, फ्लू, साइनस इन्फेक्शन, एलर्जीज और दूसरे प्रॉब्लम से। नंबर 5, एसिड रिफ्लक्स। जब आपको हार्टबर्न यानी सीने में जलन, मैदे से एसिड का वापस थ्रोट तक यानी हलक तक आना, खास तौर पर रात में, ये अमल आपके विंड पाइप यानी सांस की नाली को इरिटेट करती है, जिसकी वजह से खांसी होती है। अदर कॉजेज, बहुत से दूसरे वजह हो सकती हैं खांसी होने की। लंग इन्फ्लेमेशन, स्लीप एपनिया मतलब नींद में सांस रुकना, या ड्रग साइड इफेक्ट। नाउ ट्रीटमेंट। मेडिसिन, होम रेमेडीज जैसे नीम गर्म पानी, लिक्विड पी सकते हैं, गर्म भाप स्टीम ले सकते हैं और कफ ड्रॉप्स इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 स्पून हनी गर्म चाय पे मिक्स करके पी सकते हैं। आपको जिस चीज़ से एलर्जी हो उससे अवॉइड करें। अगर कोई बीमारी हो जिसकी वजह से खांसी हो रही हो, उस बीमारी का इलाज करें। अगर आपकी खांसी कम ना हो 1 हफ्ते तक तो आप डॉक्टर को लाजमी दिखाएं। शुक्रिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अब जाहिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। Please subscribe my channel